टॉप 6 अमेजिंग फैक्ट। नंबर 1, आयरलैंड एक ऐसा देश है जहां पर एक भी सांप नहीं पाया जाता है। नंबर 2, अंतरिक्ष में सबसे पहले जाने वाला जानवर लाइका थी जो कि एक कुतिया थी। नंबर 3, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान धातुओं की इतनी कमी थी कि उस समय ऑस्कर अवार्ड भी प्लास्टिक के हुआ करते थे। नंबर 4, दुनिया में लगभग केलों की 100 प्रजातियाँ पाई जाती है। नंबर 5, आपको जान के हैरानी होगा कि साउथ कोरिया की महिलाएं दिन में कम से कम अपने आप को 30 बार थप्पड़ मारती हैं और उनका कहना है कि इससे चेहरे का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और चेहरे पर निखार आता है। नंबर 6, गूगल मैप में आने वाली आवाज़ कैरन जैकबसन की है जो कि ऑस्ट्रेलिया की रहने वाली हैं।